नमस्ते दोस्तों, बारिश होने से पहले आसमान में काले बादल क्यों दिखाई देते हैं? चलिए जानते हैं। सफेद बादल सूर्य के प्रकाश को अवशोषित करने के बजाय उन्हें परावर्तित कर देता है, जिससे हमें आसमान में बादल सफेद दिखाई देते हैं। बारिश से पहले बादलों में पानी की बूंदों की संख्या बहुत ज़्यादा हो जाती है, जिससे बादल घने हो जाते हैं और वे सूर्य के प्रकाश को परावर्तित करने के बजाय अवशोषित करने लगते हैं। घने बादल सूर्य के सभी प्रकाश को अवशोषित कर लेते हैं, जिससे हमें पृथ्वी से वही सफेद बादल काले दिखाई देने लगते हैं।